स्कूटर की खसूसियात ये है, सब स्कूटर को इधर चाबी लगती है। इस साढ़े पिंड की एजेंसी मतलब पेट्रोल इतों लगता है। चाचू हाथ देखें जैसे हो गए वो बीच में लगे रहे हैं, चेक करें ना, ये निशान बने हुए आपको नज़र आएंगे। हेलो गाइस, क्या हाल है जी? ठीक है, अल्लाह का करम है। तो आप देख रहे हैं पप्पी व्लॉग्स एंड यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज पप्पी व्लॉग्स। आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो अभी मैं उठा हूँ, भी जाना है। चाचू आए थे मेरे, बहुत लाहौर जॉब करते हैं उधर मिल में धागे की, तो उनने एक काम जाना था, सवाल साथ गाँव है, उधर जाते हैं, आपको दिखाते हैं उनका काम करना है। तो अभी घर से निकला हूँ, आया हूँ इधर ही ना चाचू के पास। तो बाइक निकाल ली है, तो इधर से निकल के जब जाते हैं तो आपको दिखाते हैं। स्कूटर की खसूसियात ये है, सब स्कूटर को इधर चाबी लगती है, इसको इधर नीचे लगती है। अभी आपको दिखाते हैं, ये पाकिस्तानी जुगाड़ी सिस्टम है। ये आप चाबी लगा दी है, स्टार्ट करते हैं इधर से निकल के। तो बहुत बड़ा धुंध भी है। अभी हमने इधर से पेट्रोल पवाना है, तो साढ़े पिंड की एजेंसी मतलब पेट्रोल इतों लगता है। चाचू ए 200 का करे है बाबा जी, छड़ दो बाबू जी, खुलवाइए जी घर बावे हो। पेट्रोल पा लिया था, धुंध बड़ी थे, मैंने पाए आने शाने भी कोई नहीं थे। ब्लॉग में दिखाई नहीं है, उसका नाला आ रहा है हमारे गाँव से गुजर के ना, ये इधर से ना देखें, हमारे गाँव से गुजर रहा है नाला। ये काम कर रहे हैं नीट हाट में, ये हुकूमत ने मंजूर की थी, ये पहले की मंजूर थी, मतलब जब चौधरी फवाद की आई थी ना हुकूमत, उस वक्त इनने मंजूर की थी, तो बजट मतलब जारी हो गया, तो फिर काम शुरू हो गया। मतलब नए तरी सवाल आपको बताया था जैसे व्लॉग शुरू किया था। तो ये देखे ना, मैंने दस्ताने भी नहीं डाले हुए थे, हाथ मेरे इतने ठंडे हो गए हैं, और ये ऊपर से लग रहे थे, चेक करें ना। तो ये सवाल जब गाँव में एंटर हुए हैं ना, ठंड इतनी थी, व्लॉग बनाना था उधर से, मतलब आपको दिखाना था ये सवाल जैसे एंटर हुए हैं तो गाँव में ना, तो ठंड इतनी थी, मोबाइल पकड़ा ही नहीं जा रहा था। तो इसीलिए हम अभी इधर पहुंचे हैं। उनके घर से चेक किया, जिस बंदे को हमने मिलना था वो अभी नहीं मिला, उस घर में नहीं था। तो उन्होंने कहा इधर दरिया पे उनका है एक डेरा, तो उधर अभी हम पहुँचे हैं। ये देखें ना, दरिया के सेंटर में डेरा है, मतलब दरिया के दरमियान में। इस साइड भी पानी है, जिस साइड में ये याद कर रहा हूँ, इस साइड भी, तो इसके दूसरी साइड भी मतलब पानी आता है, तो बीच में इन्हें डेरा बनाया हुआ है। तो अभी हम इधर पहुंचे हैं, इतनी ठंड थी। हाथ देखें जैसे हो गए वो बीच में लगे रहे हैं, चेक करें ना, ये निशान बने हुए आपको नज़र आएंगे, बीच में ये कील लगते रहे इसी वजह से। तो आप यार मेरी सपोर्ट किया करें, इतनी ठंड में आपके लिए मैं व्लॉग बनाता हूँ। तो बहुत मुश्किल था, आज बहुत ठंड थी, अल्लाह की कसम से बहुत ठंड थी। तो आज का व्लॉग फिर इधर ही एंड करते हैं, इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे आगे नेक्स्ट व्लॉग में। तो शुरू जैसे किया था, हम इधर उसको बंदे को मिलने आए थे, वो अभी नहीं मिला, उसके घर से भी पता चल रहा है जी। पिंड में जैसे डेरे होते हैं, अभी उनके डेरे पे पहुंचे हैं, तो ये इधर भी कोई बंदा शंदा नहीं है। तो इंशाल्लाह आप यूट्यूब पे देख रहे हैं मेरा व्लॉग, तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। तो इंशाल्लाह अच्छे अच्छे व्लॉग आपको मिलेंगे। तो मेरी सपोर्ट किया करें, इतनी ठंड में मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, तो आपकी सपोर्ट की बात ज़रूरत है। तो इंशाल्लाह मेरे मोबाइल का आपको बताया था रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं है, तो इंशाल्लाह व्लॉग जब हमारे सब्सक्राइब 1000 पूरे हो जाएंगे और वाच टाइम भी पूरा हो जाएगा, तो हम इंशाल्लाह एक मोबाइल भी लेंगे, आपको अच्छे व्लॉग बनाएंगे। तो आज का व्लॉग इधर ही एंड करते हैं। तो बस आपकी मदद की ज़रूरत है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। तो सी यू अगेन ऑल फ्रेंड्स।